भागलपुर हावड़ा के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस अब मंदार हिल और बाराहाट स्टेशन पर भी रुकेगी। ट्रेन संख्या 22309 हावड़ा से सुबह 7:45 पर चलेगी और दोपहर 2:05 पर भागलपुर पहुंचेगी। भागलपुर से ट्रेन नंबर 22310 दोपहर 3:20 पर चलेगी और रात 9:20 पर हावड़ा पहुंचेगी। यह ट्रेन शुक्रवार को छोड़कर सप्ताह में सभी दिन चलेगी।